भगवान गोकुल नगरी में। मायापति भगवान गोकुल नगरी में। भगवान गोकुल नगरी में। काली बाजी दाल की कन्हैया लाल की, काली बाजी दाल की, ओ काली बाजी दाल की है कन्हैया लाल, ए बचने को दाल की है कन्हैया लाल, ओ कोई सोना लाल की है कन्हैया लाल। ए नैन में तेरे भगवान गोकुल नगरी में। हरी काली कमली वाला मेरा अपने जगह मेरे मन का मोहन तो दिल मेरे मन का मोहन तो दिलदार है। काली कमली वाला मेरा यार है, मेरे मन का मोहन तो दिलदार है। काली कमली वाला मेरा यार है, मेरे मन का मोहन तो दिलदार है। एक मंच के माध्यम से सोच रहा है, व्यवस्था अपनी है, सभी शांतिपूर्वक अपनी अपनी जगह पर बैठ जाए। इसके बाद महाआरती होगी, सभी को प्रसाद लेकर घर जाना है, इसलिए सभी शांतिपूर्वक नीचे बैठे। व्यवस्था के जितने भी सदस्य हैं उनसे निवेदन है कि सभी को शांति से बिठाएं और खुद से बैठ जाए। और देखिए जिन्हें भी भगवान के पास पूजन करना है या ज्यादा पीछे हट जाइए ताकि हम कोई आए कोई पाँव पूजन करके दिक्कत न हो। व्यवस्था बनाए, व्यवस्था बिगाड़ना और बनाना ये तो हमारे हाथों में है। थोड़ा पीछे करके जाए और भगवान पे पूजन करते हैं और सभी नीचे से स्नान करते हैं। शांतिपूर्वक बैठ जाए। इसी भजन के माध्यम से भगवान को जिनके भी पैर पूजना है, उनका आशीर्वाद लेना है, कृपया अपने अपने से वाइस आए, बिना हल्ला गुल्ला मचाए शांतिपूर्वक। जननी कृष्ण कन्हैया गोकुल में बाजे बजाए, जननी कृष्ण कन्हैया गोकुल में बाजे बजाए। बाजे बनाई देखो बाजे बनाई, बाजे बनाई, बाजे बनाई। इसी भजन के माध्यम से जिनको भी भगवान के चरणों का प्रसाद लेना